खाना लाजवाब में आपका स्वागत है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और दबाइए इस बेल आइकन को हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के। हेलो फ्रेंड्स, मैं सरोज महेश्वरी खाना लाजवाब में आपका स्वागत करती हूँ। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। साथ ही अभी तक आपने आपके और हमारे चैनल खाना लाजवाब को सब्सक्राइब किया कि नहीं? अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही पास लगी बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए जिससे कि ऐसी ही लाजवाब रेसिपी की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। तो आज हम बना रहे हैं धुली मूंग की दाल, जो बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। धुली हुई मूंग की दाल बनाने के लिए हमने लिए है 1 कप मूंग की दाल, जिसे हमने 2 से 3 घंटे पानी में भिगो दिया था और अब हमने पानी निकाल दिया है दाल का पूरा। साथ ही हमने लिए 2 मीडियम साइज़ के टमाटर, जिन्हें हमने काट लिया है। 3 से 4 लहसुन कलियाँ, आधा इंच अदरक का टुकड़ा, 3 से 4 बारीक कटी हरी मिर्च। मसालों में हमने लिया है 1 टीस्पून नमक। नमक आप स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। 1 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, मैं यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च का उपयोग कर रही हूँ, आप चाहें तो सादी लाल मिर्च भी ले सकते हैं। हाफ टीस्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून गरम मसाला। छोंक के लिए हमने लिया है 1/4 टीस्पून जीरा, 1/4 टीस्पून राई, 8 से 10 काली मिर्च, 2 से 3 लौंग और 1 तेज पत्ता। साथ ही हमने गार्निशिंग के लिए लिया है थोड़ा सा हरा धनिया। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कुकर में दाल डाल देंगे। साथ ही हम कुकर में डालेंगे 1 कप पानी। कुकर का लिड बंद करेंगे और 1 सीटी आने तक दाल को पकाएंगे। गैस की फ्लेम को हम हाई रखेंगे और 1 सीटी आने तक दाल को पकाएंगे। कुकर में 1 सीटी आ चुकी है। गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और कुकर को ठंडा होने देंगे। कुकर ठंडा हो चुका है और आप देख सकते हैं दाल भी अच्छी तरह से पक चुकी है। तो अब हम दाल के लिए तड़का तैयार करेंगे। दाल के लिए तड़का तैयार करने के लिए हमने पैन में लिया है 3 टेबल स्पून घी। यहाँ पर मैं दाल को देसी घी में बघार रही हूँ। देसी घी से अगर आप दाल बघारते हैं तो बहुत ही लाजवाब टेस्ट आता है। घी अच्छी तरह से गर्म हो चुका है तो अब हम घी में डालेंगे राई, जीरा और चुटकी भर हींग। जीरा, राई और हींग को अच्छे से चटकने देंगे। साथ ही अब हम दाल में डालेंगे काली मिर्च, लौंग और मैं यहाँ पर 2 लाल मिर्च भी डाल रही हूँ, ये ऑप्शनल है। साथ ही हम डालेंगे 1 तेज पत्ता। अब हम पैन में डालेंगे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। अदरक, लहसुन, हरी मिर्च को 1 मिनट के लिए भूनेंगे। हमें लहसुन को इतना भूनना है कि लहसुन गुलाबी हो जाए और आप देख सकते हैं लहसुन का कलर चेंज हो चुका है। और अब हम पैन में डालेंगे टमाटर। अब हम टमाटर को तेल छूटने तक भूनेंगे। यहाँ पर मैंने टमाटर को काट कर लिया हुआ है, आप चाहे तो टमाटर को आप पीस कर भी ले सकते हैं। टमाटर अच्छी तरह से भून चुके हैं और आप देख सकते हैं टमाटर ने तेल भी छोड़ दिया है। तो अब हम पैन में डालेंगे सभी सूखे मसाले, हल्दी पाउडर, गैस का फ्लेम लो कर देंगे, लाल मिर्च पाउडर। हल्दी और लाल मिर्च पाउडर को अच्छी तरह से भूनेंगे। सूखे मसालों को भी हमने 1 मिनट भून लिया है। यहाँ पर मैं दाल में धनिया पाउडर नहीं डाल रही हूँ, आप चाहे तो धनिया पाउडर ऐड कर सकते हैं, पर मैं दाल में धनिया पाउडर नहीं ऐड कर रही हूँ। अब हम दाल में डालेंगे 1 कप के लगभग पानी। साथ ही डालेंगे उबली हुई दाल। दाल में पानी आप अंदाज से डाल सकते हैं। अगर आपको दाल गाढ़ी रखनी है तो आप पानी कम डालें और अगर आपको दाल थोड़ी पतली रखनी है तो पानी आप ज़्यादा डाल सकते हैं। अब हम दाल को 2 से 3 उबाल आने तक पकाएंगे। मैं यहाँ पर थोड़ा सा पानी और ऐड कर रही हूँ। जैसा कि मैंने आपको बताया कि दाल में पानी आप आवश्यकता अनुसार इस्तेमाल करें। मुझे दाल थोड़ी सी थिक लग रही थी इसलिए मैंने थोड़ा पानी और ऐड कर लिया है। लगभग मैंने 1.5 कप के करीब पानी डाला है। अब हम दाल में उबाल आने देंगे।
दाल में उबाल आ रहा है तो बीच में हम 1-2 बार दाल को चला देंगे जिससे तले में ना चिपके। गैस का फ्लेम हाई रखेंगे। दाल को हमने 5 से 7 मिनट पका लिया है और दाल में 2 से 3 उबाल आ चुके हैं। अब हम दाल में डालेंगे हरा धनिया। अब हम ऐड करेंगे गरम मसाला। गरम मसाले और हरे धनिया को दाल में अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब हम दाल को 1 उबाल आने तक और पकाएंगे। साथ ही अब हम दाल में ऐड करेंगे नमक। यहाँ नमक मैं लास्ट में ही डाल रही हूँ। नमक को भी अच्छी तरह से दाल में मिक्स कर देंगे। हमने दाल को 1 मिनट और उबाल लिया है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और दाल को सर्व करेंगे। बहुत ही लाजवाब दाल बनकर तैयार हुई है। तो आप भी धुली मूंग की दाल बनाएं, खाएं और अपने अनुभव मुझे शेयर करें। उम्मीद है आपको धुली मूंग की दाल की रेसिपी पसंद आई होगी। तो आप वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। साथ ही आपके और हमारे चैनल खाना लाजवाब को सब्सक्राइब करना ना भूलें।